question we are having. Find the remainder when x cube plus 3x square plus 3x plus 1. Is divided by part 1 is x minus 1 by 2 and part 2 is 5 plus 2x. So whenever we are having this type of questions, what we are to do? We are to simply put the divisor. Divisor जिससे आप divide कर रहे हो, simply put the divisor equal to 0 and get the value of that variable. So put x minus 1 by 2 equal to 0. From here we will be having the value of x as half. अब x equal to half आप polynomial में put करोगे, if that value after solving is equal to 0, then the remainder is 0. Agar wo koi non-zero value aa rahi hai, to whatever value you will get, that will be the remainder. If the remainder is 0, it means jo x minus 1 by 2 hai, that is exactly dividing this. Agar remainder non-zero hai, it means x minus 1 by 2 isko exactly divide nahi kar raha. So x minus 1 by 2 agar usko exactly divide nahi kar raha hai, to this will not be a factor of the given पॉलिनोमियल. तो इन इसमें क्या है कि आपने इक्वल टू जीरो पुट करना है डिवाइजर को, वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है, वेरिएबल की वैल्यू पॉलिनोमियल में पुट करनी है. पॉलिनोमियल में वैल्यू पुट करने पे अगर आंसर जीरो मिल रहा है, इट मींस ये इसका फैक्टर नहीं है. अगर आंसर जीरो मिल रहा है तो फैक्टर है, जीरो नहीं मिल रहा तो फैक्टर नहीं है. तो आपने इस चीज का ध्यान रखना है. अब एक्स इक्वल टू हाफ मैं इसमें पुट करूंगी. बिफोर दैट मैं इसको p ऑफ x एज्यूम कर लेती हूँ, तो मैं यहाँ पे ही लिख देती हूँ साथ में, व्हेन p ऑफ x इज इक्वल टू दिस. तो पुट x इज इक्वल टू हाफ इन p ऑफ x. तो ये हम जो है एक तरह से वी कैन से वी आर यूजिंग द रिमाइंडर थ्योरम. तो p ऑफ हाफ इज इक्वल टू, सो दिस इज हाफ क्यूब, x क्यूब, x की जगह हाफ पुट किया तो x क्यूब प्लस थ्री टाइम्स एक्स की जगह हाफ स्क्वायर प्लस थ्री टाइम्स इन प्लेस ऑफ एक्स हाफ प्लस वन. नाउ दिस इज इक्वल टू वन बाय एट प्लस थ्राइस ऑफ वन बाय फोर, दैट इज थ्री बाय फोर प्लस थ्री बाय टू प्लस वन. नाउ सिंप्लीफाई दिस एंड गेट योर आंसर. एंड सिंस दिस वैल्यू, ऑल द वैल्यूज आर पॉजिटिव, सो दिस इज नॉट इक्वल टू जीरो. तो x माइनस वन बाय टू इज नॉट अ फैक्टर ऑफ दिस. तो रिमाइंडर से हमें पता लग जाएगा, अगर रिमाइंडर इक्वल टू जीरो है देन वो उसका फैक्टर है, अदरवाइज नहीं है. यस ईवा मैम, फर्स्ट का आंसर 27/8. यस इट्स 27/8. वेट फॉर द सेकंड, लेट द अदर्स डू द सेकंड पार्ट एंड देन यू विल टेल द आंसर. नाउ द सेकंड पार्ट यू आर टू डू योरसेल्फ. So here the remainder is 27/8 and 5 plus 2x say whenever we will divide this px, so you are to find the remainder. Do it yourself right now. So I can see many of the students joining late. It's 9:47, 9:40 pe aapka period start hota hai, 7 minutes you people are late. One question we had discussed. चलिए डू द सेकेंड पार्ट. यू आर टू फाइंड द रिमाइंडर व्हेन पी ऑफ एक्स इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस थ्री एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स प्लस वन इज डिवाइडेड बाय फाइव प्लस टू एक्स. If p of x is divided by 5 plus 2x, then p of minus 5 by 2. इसको equal to 0 put करोगे. इसको equal to 0 put करने पे जो आपकी x की value आ रही है, तो p of that value जो है, if we divide, then this is the remainder. तो अब इसको put करो and find out the value.
P of minus 5 by 2. Be quick, bache. Yes, Diya. Minus 27 by 8. Yes, it's minus 27 by 8. So P of minus 5 by 2 ko jab aap simplify karoge, minus 5 by 2 whole cube plus 3 into minus 5 by 2 square plus 3 into minus 5 by 2 plus 1. So this is minus 125 by 8 minus ho jayega ye aapka 75 by 4 minus 15 by 2 plus 1. After simplification, this will be minus 27 by 8. So this will be your answer. Now the next question. Find the remainder when P of X is divided by G of X. तो अब इसमें है सेम ही है इसी तरीके के इसको P of X name दे दिया इसको उन्होंने name दे दिया G of X. तो मतलब method जो है doing solving the question that is same but statement को a little bit उन्होंने change कर दिया. So find the remainder when P of X is divided by G of X. So P of X जो है that is given 4x cube minus 12x square plus 14x minus 3 is divided by G of X equal to 2x minus 1. अब same when P of X is divided by G of X, then P of इसको equal to 0 put करके you will get half. तो P of half will be the remainder. तो put G of X equal to 0. X आ गया आपके पास half. अब आपके पास x हाफ आ गया तो यहां आप लिख दोगे इफ p ऑफ x इज डिवाइडेड बाय g ऑफ x देन p ऑफ हाफ इज रिमाइंडर. अब p ऑफ हाफ की वैल्यू निकाल लो. तो p ऑफ हाफ की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 4 into half cube minus 12 into half square plus 14 into half minus 3. So simplify karke, this will be half minus 3 plus 7 minus 3. Simplify and get your answer. Half minus 3 plus 7 will give you 1. 7 minus 6 ho jayega. 1 plus half is 3 by 2. So your answer will be D. I hope it's okay. This one is 3 by 2. So is tarha ke questions ab aap kar lenge. Now the next one. Find the value of M when x cube minus 2x square minus 2mx square plus 16 is divisible by x minus 2. अब हमें m की वैल्यू निकालनी है जब हमें गिवन है कि p of x जो है वो g of x से डिविजिबल है. Whenever p of x is divisible by g of x, तो you get the remainder as 0. Remainder जो होता है वो अगर 0 है तो P of X जो है वो G of X से exactly divisible होता है. तो अगर मुझे given है that P of X is divisible by G of X, it means remainder जो है that will be equal to 0.
अब पी ऑफ एक्स गिवन है मुझे एक्स क्यूब माइनस टू एम एक्स स्क्वायर प्लस 16। फाइंड एम इफ पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू दिस इज डिविजिबल बाय एक्स माइनस टू। अगर ये x माइनस टू से डिविजिबल है तो जो रिमाइंडर है दैट विल बी इक्वल टू जीरो। तो यू विल राइट डाउन सिंस p ऑफ x इज डिविजिबल बाय x माइनस टू देयरफॉर p ऑफ टू इसको इक्वल टू जीरो पुट करके जो आपकी x की वैल्यू आई है तो p ऑफ दैट वैल्यू इज इक्वल टू जीरो। तो p ऑफ 2 इक्वल टू 0 आप पुट कर दोगे। अब इसको सिंप्लीफाई करके यू विल गेट योर आंसर। सो दिस इज 8 माइनस 8m प्लस 16 इक्वल टू 0 माइनस 8m is equal to minus 24, so m is equal to 3, yani ki for m equal to 3 this p of x is divisible by x minus 2. Yes Ramneek? Okay, the next question, check whether p of x is a multiple of 2x plus 1. अब मल्टीपल के लिए सेम वही चीज, मल्टीपल कब होगा जब हम उससे डिवाइड करते हैं। जैसे मेरे पास मान लो मुझे गिवन है 9, 9 जो है वो 3 का मल्टीपल, हम कब कहेंगे कि वो 3 का मल्टीपल है अगर 9 3 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। अगर 9 3 से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा इट मींस 9 जो है वो 3 का मल्टीपल नहीं है। तो अगर मुझे चेक करना है इफ p ऑफ x इज अ मल्टीपल ऑफ g ऑफ x, तो हमने क्या चेक करना है कि p ऑफ x जो है वो g ऑफ x से डिविजिबल है या नहीं है। यानी कि सिंपली अगेन वी आर टू चेक इफ द रिमाइंडर इज इक्वल टू जीरो और नॉट। तो चाहे डिविजिबल आ जाए चाहे मल्टीपल आ जाए दैट्स वन एंड द सेम थिंग। जो आपको गिवन है उसका आपने पुट करना है इक्वल टू जीरो पुट करके वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है। वेरिएबल की वो वैल्यू पी ऑफ एक्स में पुट करनी है। अगर रिमाइंडर जीरो आ रहा है तो वो डिविजिबल भी है मल्टीपल भी है, दोनों केसेस में सेम थिंग यू आर टू चेक। बट क्वेश्चन जो है वो आपका उसकी वर्डिंग जो है वो चेंज हो जाएगी। सो मूविंग ऑन टू दिस मल्टीपल वाले पार्ट पे अब चल रहे हैं। मेथड बिल्कुल सेम है, देखो एक ही चीज हम कल से करते आ रहे हैं, सिर्फ जो वर्डिंग है इसकी दैट इज चेंजिंग। सो नेक्स्ट वी आर हैविंग चेक वेदर द पॉलिनोमियल पी ऑफ टी इज इक्वल टू, चेक वेदर द पॉलिनोमियल p of t is equal to now this is given 4t cube plus 4t square minus t minus 1, 4t cube minus 4t square plus 4t square minus t minus 1, this is the polynomial given to me 4t cube plus 4t square माइनस टी माइनस वन इज अ मल्टीपल ऑफ टू टी प्लस वन। तो मुझे चेक करना है कि 4t³ प्लस 4t² माइनस टी माइनस वन जो है दिस इज अ मल्टीपल ऑफ 2t प्लस वन। तो मल्टीपल के लिए सेम कि अगर मैं इससे p ऑफ t को डिवाइड करती हूँ रिमाइंडर अगर मेरा जीरो आता है तो इट मींस ये इसका मल्टीपल है, अदरवाइज ये नहीं है। सो इसको मैं g ऑफ t ले सकती हूँ। सो p ऑफ t इज अ मल्टीपल ऑफ g ऑफ t इफ p ऑफ, इसको इक्वल टू जीरो पुट करोगे रफ में कर लेना, 2t प्लस 1 इक्वल टू 0 तो t इक्वल टू माइनस हाफ। इफ p ऑफ माइनस हाफ
इज इक्वल टू जीरो, तो वो डिविजिबल के लिए भी सेम केस है और मल्टीपल के लिए भी सेम केस है. नाउ वी आर टू फाइंड पी ऑफ माइनस हाफ. सो दिस इज फोर इंटू माइनस हाफ क्यूब प्लस फोर इंटू माइनस हाफ स्क्वेयर माइनस पी की जगह माइनस हाफ माइनस वन. अब इसको सिंप्लीफाई कर लो. दिस विल बी माइनस फोर बाई एट दैट इज माइनस वन बाई टू प्लस फोर इंटू वन बाई फोर दैट इज वन प्लस हाफ माइनस वन. माइनस हाफ प्लस हाफ प्लस वन माइनस वन दिस इज इक्वल टू जीरो. सो पी ऑफ माइनस हाफ क्या आ गया हमारे पास जीरो. सो दिस इम्प्लाइज जी ऑफ टी इज पी ऑफ टी इज अ मल्टीपल ऑफ g of t. बड़े वाला जो है वो हमेशा छोटे वाले का मल्टीपल होता है और छोटे वाले से आप हमेशा क्या करते हो डिवाइड करते हो. सो दिस वॉज योर क्वेश्चन. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. सेम इसी तरीके से है ये क्वेश्चन आपका. इफ एनी डाउट इज देयर इन दिस क्वेश्चन देन यू कैन आस्क फॉर द डाउट. Otherwise, I am moving on to the next one. So, इस टाइप के questions की आप प्रैक्टिस कर लेना कि मल्टीपल है या नहीं है. नाउ द नेक्स्ट वन. इफ द पॉलिनोमियल्स ए एक्स क्यूब प्लस फोर एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स माइनस फोर एंड एक्स क्यूब माइनस फोर एक्स प्लस ए लीव द सेम रिमाइंडर वेन डिवाइडेड बाई एक्स माइनस थ्री फाइंड द वैल्यू ऑफ ए. अब मुझे क्या गिवन है कि एक डिवाइजर गिवन है, दो पॉलिनोमियल्स गिवन है और वो कह रहा है कि जब इस डिवाइजर से ये दोनों पॉलिनोमियल्स हम डिवाइड करते हैं तो वी गेट द सेम रिमाइंडर. हमारे पास जो रिमाइंडर आता है वो सेम आता है तो हमें ए की वैल्यू निकालनी है. तो इट मीन्स मैं क्या करूंगी, जो डिवाइजर है उससे दोनों को डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लेंगे, यानी कि हम रिमाइंडर थ्योरम यूज करेंगे. और क्योंकि उसने क्या कहा लीव्स द सेम रिमाइंडर तो हम उनको क्या कर देंगे इक्वेट कर देंगे. सो राइट डाउन द क्वेश्चन. इफ द पॉलिनोमियल ए एक्स क्यूब प्लस फोर एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स माइनस फोर एंड दूसरा पॉलिनोमियल मुझे गिवन है एक्स क्यूब माइनस फोर एक्स प्लस ए लीव्स द सेम रिमाइंडर व्हेन डिवाइडेड बाय एक्स माइनस ए then find the value of a. अब मुझे a की value find out करनी है. तो मैं क्या करूंगी यहाँ पे, let एक मैंने p of x मान लिया और दूसरे को मैंने मान लिया g of x और तीसरे को मैंने मान लिया q ऑफ x. x माइनस ए को मैंने मान लिया q ऑफ x. x माइनस ए को जब मैं इक्वल टू जीरो पुट करूंगी तो x की वैल्यू आएगी मेरे पास a. तो अब मैं यहाँ पे लिखूंगी when p ऑफ x इज डिवाइडेड बाय q of x when this is divided by x minus a. तो x minus a को मैंने क्या लिया था q of x. तो मैंने यहाँ ले लिया p of x is divided by q of x. then remainder क्या होगा मेरा, x की value क्या है a. तो then p of a is remainder. और same way में यहाँ पे when g of x is divided by q of x is divided by q of x then
g of a is remainder. तो ये रिमाइंडर हो गया. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मुझे वो क्या कह रहा है, ये वाला रिमाइंडर एंड ये वाला रिमाइंडर सेम है, क्योंकि उसने क्या कहा, लीव्स द सेम रिमाइंडर. तो इट मींस पी ऑफ ए जो है दैट इज इक्वल टू जी ऑफ ए. दिस इज अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो मुझे स्टेटमेंट गिवन है. अब ये वैल्यूज हम निकाल लेंगे, इनको इक्वेट कर देंगे. तो पी ऑफ ए, अब यहाँ पे जब आप एक्स को ए पुट करोगे तो P of A जो है वो आपका, एक मिनट यहाँ पे मेक द करेक्शन ओवर हेयर, दिस इज x माइनस 3, क्योंकि वो अदरवाइज आपका पॉसिबल नहीं हो पाएगा वैल्यू फाइंड आउट करना. सो दिस इज x माइनस 3, Q of x में x इज इक्वल टू 3 आ जाएगा. मेक दीज थ्री स्टेप्स करेक्शन, पहले तो स्टेटमेंट में करेक्ट करो, दिस इज x माइनस 3. After that, Q of x में करेक्ट करो, this is x minus 3. अब क्योंकि यहाँ x minus 3 है, तो x minus 3 को हम 0 पुट करेंगे, तो x 3 आ जाएगा. अब x क्योंकि 3 आ रहा है, तो P of 3 and G of 3. तो make these corrections. तो अब यहाँ पे मैं P of 3 equal to G of 3 लूंगी. So P of 3 यहाँ पे पुट करेंगे, A into 3 क्यूब प्लस 4 इंटू 3 स्क्वायर प्लस 3 इंटू 3 माइनस 4, ये आ गया P ऑफ 3. a x क्यूब था, तो a इंटू x की जगह 3, 3 का क्यूब प्लस 4 एक्स स्क्वायर था, तो 4 इंटू 3 का स्क्वायर प्लस 3 एक्स की जगह 3 इंटू 3 माइनस 4 एज इट इज. नाउ दिस इज इक्वल टू g ऑफ 3. g ऑफ x आपको गिवन है x क्यूब, तो x की जगह 3 माइनस 4 इंटू 3 प्लस a. अब इसको सिंप्लीफाई करो, 27a 36 9 4 27 माइनस 12 प्लस a. सब टर्म्स जो कांस्टेंट वाली हैं वो एक तरफ, जो विदाउट कांस्टेंट हैं वो दूसरी तरफ. तो दिस इज 27a माइनस a हो जाएगा, कॉन्स्टेंट सब इधर रखते हैं हम, 27 माइनस 12 ऑलरेडी इधर था, माइनस 36 माइनस 9 प्लस 4. सो दिस इज 26a इज इक्वल टू 27 प्लस 4 हो गया आपका 31, और जो नेगेटिव वाली टर्म्स हैं दैट विल गिव यू 57. तो दिस विल गिव यू माइनस 26. 31 माइनस 57, so this is minus 26, तो a आ गया आपका minus 1. यानी कि for a equal to minus 1, both of these polynomials leaves the same remainder when divided by x minus 3. Now the next question, इसमें कोई doubt है तो you can ask. तो depending on जो आपको statement given है उसके accordingly we will go. यहाँ हमें उसने क्या कहा था कि रिमाइंडर्स सेम हैं, तो हमने दोनों केसेस के रिमाइंडर्स निकाल ले और रिमाइंडर्स को इक्वेट किया, देन सिंप्लीफाई करके ए की वैल्यू आ जाएगी. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन में है विदाउट एक्चुअल डिवीजन. विदाउट एक्चुअल डिवीजन जहां पे आ गया, इट मींस हमने जो लॉन्ग डिवीजन की है हमने वो फॉलो नहीं करनी. तो विदाउट एक्चुअली डिवीजन प्रूव दैट पी ऑफ एक्स इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय g of x. तो सिंपल एग्जैक्टली डिविजिबल जहां पे भी आ गया या आ गया, दिस इज अ फैक्टर ऑफ दिस, तो आपने क्या करना है, रिमाइंडर थ्योरम लगानी है. तो p of x को हम डिवाइड कर रहे हैं जब g of x से, तो g of x इक्वल टू जीरो पुट करके, जैसे यहाँ की है, वेरिएबल की वैल्यू निकाल लो, फिर p ऑफ दैट वेरिएबल इक्वल टू अगर जीरो आ रहा है तो वो उससे एग्जैक्टली डिविजिबल है, अदरवाइज नहीं है. तो इसी में मैं दोनों टाइप की स्टेटमेंट लिखवा देती हूँ आपको, एंड देन वी विल प्रोसीड ऑन टू द नेक्स्ट मेथड. सो वी आर हैविंग दिस विदाउट एक्चुअली डिवीजन, विदाउट एक्चुअल डिवीजन
prove that 2x to the power 4, prove that 2x to the power 4 minus 5x cube plus 2x square minus x plus 2 is exactly divisible by, is exactly divisible by 3x plus 2. अभी तक मैंने जो क्वेश्चंस किए थे उसमें ये मुझे लीनियर गिवन थी, यहाँ पे ये मुझे क्या गिवन है, क्वाड्रेटिक गिवन है। तो पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके फैक्टर्स बनाने पड़ेंगे, उसके बाद जो है जो मेरे पास वैल्यूज आएंगी, अगर वो दोनों पे रिमाइंडर जीरो आ रहा है देन वो एग्जैक्टली डिविजिबल है, अदरवाइज नहीं है। तो लेट दिस बी पी ऑफ एक्स और इसको मैं मान लेती हूँ जी ऑफ एक्स। तो जी ऑफ एक्स के पहले हम फैक्टर्स बनाएंगे, जो वहां से वैल्यूज आएंगी, अगर वो दोनों वैल्यूज के लिए, क्योंकि क्वाड्रेटिक है तो दो वैल्यूज आएंगी, अगर उन दोनों वैल्यूज के लिए पी ऑफ एक्स जो है रिमाइंडर यानी कि जीरो आ रहा है देन ये इसका फैक्टर है, अदरवाइज नहीं है। तो पहले जी ऑफ एक्स के फैक्टर्स बनाएंगे। सो मिडल टर्म स्प्लिटिंग यू नो दैट वी विल यूज, तो फाइंड आउट द फैक्टर्स, बताओ जल्दी से मुझे क्या फैक्टर्स बनेंगे। सम चाहिए मुझे माइनस थ्री, प्रोडक्ट चाहिए मुझे प्लस टू। मिडल टर्म स्प्लिटिंग, फॉर्म द फैक्टर्स, सम इज माइनस थ्री एंड द प्रोडक्ट इज टू। आपको मैंने बताया हुआ है जो प्रोडक्ट होता है उसके सिंपली आपने फैक्टर्स बना लेने हैं। तो टू और वन आ गए, टू और वन का जब आप ऐड करोगे दैट विल गिव यू थ्री, प्रोडक्ट टू है ये, तो दिस विल बी एक्स स्क्वायर माइनस, बाहर ले लिया थ्री को मैंने, क्या लिख लिया टू प्लस वन प्लस टू। अब इसको आई कैन राइट इन दिस वे, अब दो दो करके इनकी पेयरिंग कर दो, कॉमन ले लो, यहाँ से माइनस वन विल बी कॉमन। अगर ये दोनों ब्रैकेट्स आपकी सेम आ रही है इट मीन्स योर कैलकुलेशंस आर करेक्ट। So this is x minus 2 common ले लिया, x minus 2 into x minus 1. तो factors जो हैं g of x के हमारे पास क्या आ गए, x minus 2 into x minus 1. अब हमने check करना है इन दोनों को कि क्या ये दोनों इसके factors हैं या नहीं है। अगर ये दोनों इसके factors हैं तो it means x square minus 3x plus 2 जो है वो divide कर रहा है exactly p of x को। अगर इनमें से एक भी फैक्टर नहीं है यानी कि एक को भी पुट करने पे अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा तो इट मींस वो उसको डिवाइड नहीं कर रहा है, मींस दैट इज पी ऑफ एक्स इज नॉट एग्जैक्टली डिविजिबल बाय दिस जी ऑफ एक्स। तो दोनों डिवाइड करने जरूरी है। अब x माइनस टू और x माइनस वन यानी कि इनको जब आप इंडिविजुअली इक्वल टू जीरो पुट करोगे तो x इज इक्वल टू टू आ जाएगा और यहाँ से x इज इक्वल टू वन आ जाएगा। अब अगर p ऑफ टू और p ऑफ वन आपको जीरो दे रहे हैं देन आपका g ऑफ x, p ऑफ x जो है दैट इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय g ऑफ x। नाउ p ऑफ x इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय g ऑफ x। मान लो यहाँ पे अगर तीन फैक्टर्स बनते तो तीनों से आपको चेक करना पड़ता, एक से तो हम करते ही आए हैं, इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय जी ऑफ एक्स इफ पी ऑफ, दो आए हैं मेरे पास यहाँ वैल्यूज वन एंड टू, दोनों इकट्ठी लेनी है, पी ऑफ वन इक्वल टू जीरो इकट्ठी मींस एंड पी ऑफ टू इक्वल टू जीरो, और नहीं है ध्यान रखना, दोनों में से अगर एक डिवाइड कर रहा है दूसरा नहीं कर रहा तो भी ये नॉट एग्जैक्टली डिविजिबल आएगा। तो एंड है मींस बोथ ऑफ दीज कंडीशंस शुड बी साइमल्टेनियसली ट्रू। अब पी ऑफ टू और पी ऑफ वन निकाल लो, पी ऑफ वन तो टू इंटू वन टू द पावर फोर माइनस फाइव इंटू वन क्यूब प्लस टू इंटू वन स्क्वायर माइनस वन प्लस टू, सिंप्लीफाई टू माइनस फाइव प्लस टू माइनस वन प्लस टू, सो दिस इज सिक्स माइनस सिक्स यानी कि जीरो। पी ऑफ टू निकाल लो, टू इंटू टू टू दी पार फोर माइनस फाइव इंटू टू क्यूब प्लस टू इंटू टू स्क्वायर
माइनस टू प्लस टू, ये तो कैंसिल आउट हो गया, बाकी सिंप्लीफाई करो, दिस इज 16 माइनस 40 प्लस 8. अब इसको चेक करो, कैलकुलेटिंग मिस्टेक तो नहीं है मेरी, जस्ट चेक इट आउट क्विकली. आई हैव मेड वन मिस्टेक ओवर हियर इन टू रेज, टू इंटू टू रेज टू पावर फोर. यस दिया, आपने 16 को 2 से मल्टीप्लाई नहीं किया, 32 आना था. 2 से मल्टीप्लाई करके दिस इज 32 माइनस 40 प्लस 8, 32 प्लस 8, 40 माइनस 40 इज 0. अब क्योंकि दोनों के लिए ये वैल्यूज मेरी 0 आ रही हैं, तो दिस इंप्लाइज दैट g ऑफ x जो है दैट एग्जैक्टली डिवाइड्स p ऑफ x, और वी कैन से p ऑफ x इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय g ऑफ x. सो दिस इंप्लाइज g of x, p of x is exactly divisible by g of x. सेम क्वेश्चन आपका जो है वो इस तरीके से भी आ सकता था कि g of x is a factor of p of x, तो सेम चीज, यानी कि g of x और g of x is, जैसे स्टेटमेंट में होता आप आंसर उस फॉर्म में लिखोगे, इज अ फैक्टर ऑफ पी ऑफ एक्स, या जी ऑफ एक्स एग्जैक्टली डिवाइड्स पी ऑफ एक्स. तो तीनों में से किसी भी फॉर्म में आपका क्वेश्चन आ सकता है. P of x is exactly divisible आएगा अगर बड़ा वाला पहले आता है, तो P of x is exactly divisible by g of x, और g of x is a factor of P of x, और g of x exactly divides P of x. तो तीनों में से यहाँ पे जो ये आपकी स्टेटमेंट है किसी भी तरीके से चेंज हो सकती है, तो यहाँ आपने ध्यान देना. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. अब p of x हमें फिर से गिवन है, ओके, एज द बेल हैज गॉन, सो द रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस वी विल डू टुमारो. सो इफ एनी डाउट यू विल बी हैविंग, देन यू कैन आस्क योर डाउट. I will send you your test at 2. So be prepared for your test today. So if any doubt is there, I'm giving you the option to unmute.